कैसे मात्र गर्दन चटकाने से ही आपकी जान भी जा सकती है। और ना मैं हड्डी टूटने या उसके चटकने की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि रीजन कुछ और ही है। क्योंकि देखो, मैंने आपको इस वीडियो में बताया था कि जब भी हम अपने जॉइंट्स को चटकाते हैं तो उस जगह एयर बबल फॉर्म हो जाते हैं, और जब वो पॉप होते हैं तो हमको ऐसे चटकने की आवाज आ जाती है। पर जब आप कभी कभार अपनी गर्दन को जोर से या गलत तरीके से चटकाते हो तो वहाँ की ब्लड वेसल्स ऐसे कभी कभार फट सकती हैं, जिससे फिर वहाँ ब्लड क्लॉट फॉर्म हो जाता है और वो दिमाग तक पहुँच के वहाँ के ब्लड फ्लो को रोक देता है, जिस वजह से आपको स्ट्रोक तक आ सकता है और आप निपट सकते हो। इसलिए अगली बार से ध्यान रखना।